Hello students, I'm Ranveer Singh. Today I will teach you the Solitary Reaper, which is written by William Wordsworth, जिन्हें रोमांटिक पोएट ऑफ इंग्लिश लिटरेचर भी बोला जाता है. विलियम वर्ड्सवर्थ जो है ना was born on 7th April 1770 in England. He was great lover of nature. He admired simple rustic life. You can find common like peace and shepherd figuring in his poem. Some of his famous poems include Ode to Duty, The Solitary Reaper, and he died in 1850. Yes. पहले Solitary Reaper. The Solitary Reaper is a beautiful description of poet's personal experience. Once while passing through the hills of Scotland, a melodious catches his attention. सॉलिटरी रिपर जो है ना, इनका अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है. क्योंकि पहले ही हमने यहीं पे बताया कि जो है ज्यादातर पीस एंड शेफर्ड ये सब के कांटेक्ट में रहे और अपने पोएम में ज्यादातर उन्होंने यही फिगरिंग किया है इन्हीं लोगों को लेके. जब वो एक बार स्कॉटलैंड हिल से गुजर रहे थे तो एक काफी सुंदर सा आवाज ने उनका अटेंशन को छीन लिया. उनका ध्यान पूरा उधर ही चला गया. दिस इज अ यंग गर्ल रीपिंग एंड बाइंडिंग ग्रेन इन ए फील्ड. शी इज ऑल अलोन एंड सिंगिंग ए सैड सॉन्ग. जब वो जा रहे थे ना, ट्रेवल कर रहे थे, तो अकेले थे और ही वॉज totally overwhelmed with the noise of the girl, with the voice of melodious voice of the girl. वो पूरा उनका ध्यान जो है ना उन्होंने खींच लिया. वो काफी अकेले थी और सैड सॉन्ग गा रही थी. The poet stops there to listen to her song. पोएट जो है वहां पे रुकते हैं और उसके गाना को सुनने की कोशिश करते हैं. He makes no noise that says no disturb. बिल्कुल भी आवाज नहीं करते हैं ताकि जो ग्रेन को बांध रहे ना, जो ब्यूटीफुल लेडी है ग्रेन को बांध रही है, उसको भनक ना लगे, डिस्टर्बेंस ना फील हो. द पोएट्स फाइंड द सॉन्ग वेरी मेलोडियस. द एंटायर वैली इज फ्लडेड विथ हर ब्यूटीफुल वॉइस. उन्होंने उसकी आवाज को काफी मधुर लगा और पूरे वैली में उसका जो ब्यूटीफुल आवाज गूंज रहा था. द सॉन्ग इज स्वीटर देन द सॉन्ग ऑफ ए कक्कू और ए नाइटिंगेल. यहां तक उन्होंने कोयल से भी सुंदर बताया उसकी आवाज को. द पोएट देन सेज दैट no cuckoo could have sung so sweetly to welcome. यहां तक आज तक कोई कोयल भी ना ऐसी गाना नहीं गाई होगी, ऐसा सॉन्ग नहीं गाई होगी. और जो है ना वहां पे वो गाना सुन के ना, जो उस जगह पे उस डिजर्ट पे, उस अरेबियन डिजर्ट पे कोई भी किसी की भी उस गाना सुनकर उनका थकान मिट सकता है.
Her song is sweeter than the song of the cuckoo bird that disturbs the sea's silence in distant islands. उसका आवाज जो है कक्कू से भी सुंदर है, और वहां पे जो है ना, जो शांति है ना, शांति को डिस्टर्ब कर रहा है उसका आवाज। मतलब इतना उसकी आवाज की प्रशंसा कर रहे हैं कि इतना स्वीटर है उसका आवाज। मतलब पूरे आइलैंड में कोई नहीं है, शांति से वो गा रही है। द पोएट कैन नॉट understand the theme of this reaper song as the dialect is quite unfamiliar to him. लेकिन इसका अर्थ हो ना नहीं समझ पा रहे थे, ये उनको अनफेमिलियर लग रहा था। So he makes some guesses. कुछ पोएम के आधार पर उन्होंने कुछ गेसेस करते हैं। Perhaps he is singing about some tragic event of the past, some familiar event of her life. शायद वो अपने जीवन के कोई ऐसे दुख के बारे में बता रही है जो उसके लाइफ से गुजर गया है। Like the loss of parting from the dear one. शायद उसका कोई अपना प्रिय गुजर गया हो, कोई बाढ़ हुआ, कुछ लड़ाई हुआ, कुछ इवेंट हुआ, कुछ ऐसा हादसा हुआ कि उसका जो प्रिय है वो गुजर गया। It could have been about some battle that were fought long ago. हो सकता है कोई युद्ध की लड़ाई होगी जो कि बहुत साल पहले लड़ी गई होगी, उसी का कुछ मतलब दृश्य है, उसी का कुछ डियर वन डेड कर गया, जिसके कारण वो इस सॉन्ग को गा रही है, ऐसा गा रही है। Then the poets move on to say that whatever be the theme of the song, the music of her song and the melodious voice leave the poet spellbound. पोएट को ना उसका जो भी थीम हो, बट ये बिल्कुल अचंभित रह गए सुन के गाना। जो सॉन्ग है ना वो सुन के ये बिल्कुल अचंभित रह गए। इवन ही स्टैंड मोशनलेस टू लिसन द गर्ल सॉन्ग। इट सीम्ड एज इफ द सॉन्ग वाज नेवर एंडिंग। यहां तक चलना, ये ट्रेवल पे थे, सब रोक देते हैं क्योंकि उसका आवाज उनको सुनना है। और ऐसा उनको फील हो रहा है, द सॉन्ग हैज नो एंडिंग। सॉन्ग की कोई भी अंत नहीं है। द पोएट लिसन टू हर एज शी रिप्स एंड विंस द ग्रेन बेंडिंग ओवर द सिकर। वो काट रही है बोझे को, अनाज को बांध रही है, और पोएट जो उसके गाना को सुन रहे हैं। देन द पोएट गोज अप द हिल बट ही कैरीज द म्यूजिक ऑफ द मेलोडियस सॉन्ग विथ हिम। पोएट फिर अपने आगे काम में बन जाते हैं, चले जाते हैं, लेकिन उसकी जो आवाज है ना, उसका जो गाने की मधुर स्वर है, वो कवि के मन में बैठ जाता है। द सॉन्ग्स लिव एन इम्प्रेशन, द सॉन्ग लिव्स एन एवरलास्टिंग इम्प्रेशन ऑन हिज माइंड एंड हॉन्ट्स हिम फॉर लॉन्ग। वो जो सॉन्ग का जो धुन है ना, सॉन्ग का जो हमेशा के लिए उनके दिमाग में बैठ जाता है, और शायद कई समय तक अंत भी नहीं हो पाता है। एंड इट्स पोएम डिस्क्राइब द पोएट्स फीलिंग ऑन हियरिंग एंड मेलोडियस सॉन्ग ऑफ ए कंट्री गर्ल। दिस सॉन्ग टचेस हिज हार्ट। ये जो सॉन्ग उनके दिल को छू गया, वो अब ये हमेशा ये सॉन्ग उनको याद रहेगा, इसकी धुन हमेशा उनके अंदर जीवित रहेगी। द सॉन्ग रिमेन्स ए डियर मेमोरी फॉर द पोएट लॉन्ग आफ्टरवर्ड्स। कई समय तक ये जो सॉन्ग है ना उनके कानों में चलती रहेगी। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।